ऐसे लोगों को तो बम से उड़ा देना चाहिए। तो दोस्तों, इस लड़के की पत्नी जैसे ही घर से निकलती है वैसे ही ये अपने साली के साथ मिलकर गंदे काम करना चालू कर देता है। पर उसकी पत्नी चाबी भूल गई थी तो वो वापस आ जाती है और जब वो आती है तब वो इस लड़के के गर्दन पे लगे लिपस्टिक को देख लेती है पर फिर नजरअंदाज करके चली जाती है। पर रात को उसकी पत्नी उसका और उसकी साली की गंदी बातें सुन लेती है। ये सब सुन के वो अगले दिन एक लॉयर को बुलाती है पर फिर कुछ ऐसा देखती है जो देख के आप भी पूरा चौंक जाओगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस झंडे से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो मैं समझूंगा कि आप इस झंडे को थोड़ा सा भी सम्मान नहीं करते। तो फिर वो देखती है कि उसका पति अपनी साली के साथ मजे कर रहा था। फिर वो लॉयर को बोल के इन दोनों को घर से निकाल देती है।